बाल? ये कारपेट में इतना बाल? इतना गंदा बाल? ये सब किया तुमने? बास आता है, पकड़ो इसको, अच्छी तरह साफ करो इधर, नहीं तो कैप्टन को शिकायत करूंगा तुम्हारी। नहीं सर सर प्लीज कैप्टन से कुछ मत कहिए, पहली बार गलती हुई है, हम लोग अच्छी तरह साफ कर देंगे सर। चलो वादा नहीं, चलो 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 Thank you. चलो। बाल बाल बच गए। अभी चल, इतना क्या सोच रहा है तू? नहीं, मैं ये सोच रहा हूँ जब हमने कारपेट में रंजीत की बॉडी डाली थी तो सर तो उस तरफ था, तो ये इसने बाल कहाँ से खींचे? चलो चलो